हैं जी 2024 का पहला स्टॉर्म आ गया है। ये है हमारी अब गाड़ियाँ स्ट्रीट मुझे अपनी गाड़ी करनी पड़ेगी। इतना एक्सपेक्ट हम नहीं कर रहे थे जितनी स्नो हो गई है, और मैं ऑलरेडी लेट हूँ फॉर वर्क। ओके देखते हैं मेरे पास क्लीनिंग ब्रश है कि नहीं। ओह गॉड, स्नो क्लीन करने के लिए गाड़ी में है नहीं, तो दूसरी गाड़ी में से निकालते हैं। इस वाली में नहीं है। ओके, ये रहा स्नो ब्रश। लाइट क्लियर करें। ड्राइवर साइड क्लीन करें। थोड़ी चलने के काबिल हो चुकी होगी। ये देखेंगे बिल्ली भी फिर रही है एक। ये हमारी छतों का हाल हो गया घर का, और ये स्ट्रीट का हाल। स्ट्रीट से निकलते हैं। टेम्परेचर जो है वो आज काफ़ी लो है। ये है जी 32 मेरी गाड़ी पे शो कर रहा है फ़ारेनहाइट। तो रोड जो है वो स्लिपरी होंगे, तो स्लिपरी आराम से जाना पड़ेगा। काफ़ी हद तक रोड को क्लियर कर दिया गया। जो मेन रोड होता है, स्ट्रीट जो होती हैं वो इतने जल्दी क्लियर नहीं होती, लेकिन मेन रोड को क्लियर कर दिया जाता है।
जैसे मैं अब टर्न करूँगा वो आप लोग को नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो ये है जी मेन रोड, देखिए इसको उन्होंने क्लीन कर दिया है। और वैसे भी जब गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा चल रही हैं और इतनी ज़्यादा स्नो ना हो तो वो थोड़ी मेल्ट हो जाती है टायरों के गर्मी की वजह से भी। तो ये है जी रोड, लेकिन ये है कि खूबसूरत हो जाता है स्नो के पास ज़्यादा एरिया जो है। दरख्तों को देखें आप। तो ये था जी हमारा थोड़ा सा स्नो स्टॉर्म। सो हम काम पे जा रहे हैं, तो आपको खुदा हाफिज़ कहते हैं। मैं कभी बोला नहीं अपनी वीडियो पे, तो थोड़ी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो आहिस्ता आहिस्ता बोल के रहा हूँ वीडियो बनाया करेंगे। तो ये देखें जो सामने ट्रक आ रहा है, ये बेसिकली रोड को साफ